गाइस इंसान का किस्मत देखिए क्या है। अभी खड़े खड़े ट्रैक्टर में कुछ कर रहा है गाइस। ये देखिए ऑन हो गई गाइस। अरे अरे बाप रे, उसको ऊपर से चली गया। अरे अरे ये फिर भी खड़ा हो गया गाइस। मानना पड़ेगा गाइस, लौंडे में है पूरा दम है गाइस, पूरा दम। फिर ट्रैक्टर के ऊपर चढ़ भी गई गाइस।